पुरी कुंभारपड़ा थाना पुलिस चढ़ऊ कर जबत कर व्यापक कप सिरप और निशा बटिका अबाधे बेआईन बिक्री करुवा अभियोग में 2 जन को गिरफ्त कर पुलिस कृष्णा गार्डन में बेआईन भाव अपमिश्रित कप सिरप प्रस्तुत होता खबर पाई पुलिस चढ़ऊ कर रंजित स्वाई और अभिजीत राय को पुलिस गिरफ्त कर विभिन्न सामग्री सह 15,500 टंका जबत कर।